भारत में 2020 में सबसे ज्यादा ट्रैक्टरों बेचने वाली कंपनियों का लिस्ट आ गया है। नंबर 5 पे आती है जॉन डियर, जो कि एक अमेरिका की कंपनी है। नंबर 4 पे आती है इस्कॉट ट्रैक्टर। यह कंपनी अपने ट्रैक्टर फार्मटेक, पावरटेक और डिजिट्रैक के नाम से बेचती है और ये एक भारतीय कंपनी है। नंबर 3 पे आती है सोनालिका, जो कि एक फिर से भारतीय कंपनी है। दूसरा नंबर प्राप्त किया है टेफेने, जिसका पूरा नाम है ट्रैक्टर एंड फार्म इक्विपमेंट। यह कंपनी भारत में मेसी फर्ग्यूसन एवं आइसर के ट्रैक्टर बनाती है। नंबर 1 पे आती है हर बार की तरह महिंद्रा एंड महिंद्रा लिमिटेड, और बोलते हुए भी गर्व होता है कि ये एक भारतीय कंपनी है।